तो राम राम भाई आप सभी को। आज हम रिपेयर करने वाले हैं मैकबुक प्रो 2020 13 इंच, जो टच बार में मैकबुक प्रो आया था 13 इंच में, ये वो है। एंड मॉडल नंबर है A2338। डेटा रिकवरी केस है, प्रायर रिपेयर अटेम्प्ट है इसके ऊपर, लिक्विड डैमेज भी मेरे को दिख रहा है। एंड ट्राई करते हैं कि अगर सीपीयू में बचा होगा तो डेटा रिकवरी तो हो ही जाएगी, बट अगर नहीं होगा तो वो भी चेक करेंगे। तो मैं मैकबुक रिपेयर से रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। आपको मैकबुक से रिलेटेड कोई भी पार्ट्स चाहिए हो या फिर रिपेयर से रिलेटेड कोई हेल्प चाहिए हो तो आप स्क्रीन पे जो नंबर फ्लैश हो रहा है उस पर पिंग कर सकते हैं डायरेक्ट, या फिर हमारी एक कम्युनिटी है जो कि आप जिसमें हम ट्राई करते हैं, जिसके जो क्वेश्चंस होते हैं, जो डाउट्स होते हैं, या फिर कोई अपना केस स्टडी शेयर करना चाहता है तो वो उस पर पोस्ट कर सकते हैं, और मैं ट्राई करूँगा उसका जल्द से जल्द आंसर करने का। तो टेलीग्राम चैनल का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। और आप मुझसे अगर कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं मैकबुक रिपेयर ट्रेनिंग के रिगार्डिंग, या फिर आप सीधा रिपेयर करवाना चाहते हैं तो आप सीधा कर सकते हैं। तो अब ज़रा ट्राई करते हैं इसमें पावर प्लग इन करने का। तो जैसे कि हम देख सकते हैं करंट कंजप्शन दोनों पोर्ट्स में से एक में हो रहा है, एंड ये हमारा 5 वोल्ट और फ्लक्चुएटिंग है, कांस्टेंट नहीं है। ओके, इंडिकेट ये इंडिकेशन तो आपकी शॉर्टिंग की होती है वैसे तो, बट एक पोर्ट वर्किंग है, एक पोर्ट नहीं है। पोर्ट रिवर्स करके देखता हूँ, यस, सेकंड पोर्ट वर्किंग नहीं है। ये वापस उसी पोर्ट पे लगाता हूँ तो 5 वोल्ट पे एक पोर्ट पे डीसी इन आ रहा है, एक पोर्ट पे नहीं आ रहा है हमारा डीसी। फिजिकली इंस्पेक्ट करते हैं बोर्ड को। ठीक है, चार्जिंग आईसी के पास अच्छी हालत नहीं है। ओके, तो मेरे को लग नहीं रहा इसमें वोल्टेज बन रहा होगा, 12 वोल्ट जनरेट कर रही होगी चार्जिंग आईसी। ठीक है, तो चार्जिंग आईसी का बिल्कुल अच्छी नहीं है। इसके बाद अगर मैं देखूँ तो आईसी तो ये ओरिजिनल लग रही हैं। C217B12 ही वर्जन यूज़ होता है, एंड दोनों के सीरियल नंबर सेम है। सजेस्ट कर रहा हूँ कि ये दोनों ओके होंगी, बट एक इसमें नॉन फंक्शनिंग है, एक यहाँ पर फ्लक्स दिख रहा है मेरे को, एंड इधर भी कुछ कुछ काम हो रखा है। यहाँ पर ये एलएस हटा रखा है आई गेस। करंट सेंसिंग है जहाँ तक है, एक एक करके चलते हैं आगे। 3V8 सर्किट ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम। USB कम्युनिकेशन परफेक्ट। ISL पे काम करना होगा, यहाँ पर कुछ ब्रोकन कंपोनेंट है, देखना पड़ेगा। आई गेस कैपेसिटर होगा, फिजिकली डैमेज होगा, तोड़ दिया किसी ने। ओके, एस साउंड एम्पलीफायर, अब शील्ड आउट करते हैं इसकी। अभी तक तो किसी ने शील्ड इसकी आउट नहीं करी है। और डेटा रिकवरी केस में बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है हमारा कि ज़्यादा काम वैसे ना हो। मेन पावर जैसे पावर मैनेजमेंट लाइन में बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं सीपीयू डैमेज होने के। तो बेसिक पावर लाइन चेक करते हैं स्टार्टिंग से। मोड हो गया रेजिस्टेंस मोड में। ये हमारा वोल्टेज है 12 वोल्ट। पीवी बस ए ऑन, तो उसको मीडियम स्पीड पे कर देते हैं। पीवी बस ए ऑन परफेक्ट है। 3V8 चेक करते हैं। ओके, 3V8 भी हमारी ठीक है।
पावर लाइन भी ठीक है हमारी। 3v3 परफेक्ट। यहाँ पर कुछ लिक्विड डैमेज के निशान दिख रहे हैं। ओके 5 वोल्ट चेक करते हैं। ठीक है, तो TS इनका भी कोई रोल नहीं है। यहाँ पर हीट के निशान दिख रहे हैं। बेसिक पावर लाइन चेक कर लेते हैं एक बार नैंड के लिए। ठीक है परफेक्ट। ठीक है -2S5 ठीक है। ओके ये कौन सी पावर लाइन है चेक करते हैं। 1v06 S2 DRAM। शॉर्टेड है। ओके तो थर्मल कैम लेके आते हैं एंड पावर इनपुट करते हैं। वोल्टेज इंजेक्ट करने के लिए केबल जंपर कर देता हूँ। ओके कोई सारी पावर लाइन जो है हमारी STM की है। वन वी 06 ओके थर्मल कैमरा ओपन करते हैं चेक करते हैं इसमें क्या हमारी DRAM शॉर्टेड है। ओके फोकस
ओके, जैसे कि हम देख सकते हैं, अगर मैं इसको फोकस इन करूँ, कैन सी कि हमारा जो दोनों रैम है सीपीयू के ऊपर वो हीटअप हो रही है। ओके, तो फिर किस मेरे को एक बार पावर मैनेजमेंट भी रिमूव करके देखना चाहिए। बैक साइड भी देख लेते हैं। करंट कंजप्शन एज सच कुछ ज़्यादा नहीं है, बट 100 मिली एम्प्स का करंट ड्रॉ आ रहा है, बट वो भी नॉर्मल नहीं है हमारा। ओके, तो वापस आते हैं बोर्ड के ऊपर और एक बार कंफर्म कर लेते हैं कि सारी चीज़ें हमारी और सारी चीज़ें ठीक है या नहीं है। उसके बाद इसमें देखते हैं रैम रिप्लेसमेंट होगा, कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। पहले और सारी चीज़ें चेक कर लेते हैं, और सारी पावर लाइन हमारी ओके होनी चाहिए, परफेक्टली फाइन होनी चाहिए। अगर इसमें हम SRAM को चेंज भी करेंगे तब भी हमारा और सारी पावर लाइन्स ओके होनी चाहिए। ओके, 1.75 ठीक है। अगर मैं इसको चेक करना चाहूँ, दिस इज फॉर VDD 0.6 171। कंपेयर करने के लिए एक ओके बोर्ड। सो ये हमारा क्लॉक की बोर्ड है, VDD 200 के अराउंड है, एंड इसमें 171 एक्सेप्टेबल। तो और सारी चीज़ें भी कंपेयर करेंगे अभी। लिक्विड डैमेज है, एंड उसके बाद पावर मैनेजमेंट हो सकता है, पावर मैनेजमेंट में ने मिसबिहेव किया हो लिक्विड कॉन्टैक्ट में आने के बाद। और चीज़ें चेक करते हैं। उसके बाद हमारा ये पावर लाइन आएगी 11 के 4.1 किलो ओम्स, ठीक है, 98 80 16 ओम्स। ओके, थोड़ा सा डिफरेंस दिख रहा है मेरे को इसमें और इसमें।
एंड इसमें डी रैम है हमारा, आई गेस ये होना चाहिए T9ZHW 1102। इसको चेक करता हूँ एक बार। T900865831S। यप 5E। ओके, सीपीयू नंबर चेंज है, सीपीयू नंबर अलग है, मे बी थोड़ा घना जो वेरिएशन आ रहा है उस वजह से, बट टिल नाउ सीपीयू मेरे को ओके लग रहा है। ऐसा कोई सीपीयू की पावर लाइन डाउन नहीं आ रही है। इसमें आपका एस रैम की पावर लाइन, जो इसमें रैम है, रैम फॉल्टी है। ओके, वी कैन गो विद एस रैम, सॉरी रैम रिप्लेसमेंट ऑन दिस वन। बट उससे पहले मुझे सारी पावर लाइंस जो है वो परफेक्टली फाइन चाहिए, बिल्कुल सही चलनी चाहिए वो सारी पावर लाइंस। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, उससे पहले कि हमें सीपीयू इसमें ओके करना, मतलब बोर्ड को ओके करना पड़ेगा। उसके लिए हमें 12 वोल्ट पावर लाइन ओके चाहिए, 12 वोल्ट पावर लाइन सीडी, दोनों चीज़ें हमें ओके चाहिए। तो काम करना स्टार्ट करते हैं इस पर। एंड क्योंकि डेटा रिकवरी केस है, तो पहले हम मेक श्योर करेंगे कि हाँ हमारा बोर्ड रिपेयरेबल है, और उसके बाद ही हम कुछ आगे बढ़ेंगे। डजंट मैटर, कैपेसिटर टूटा हुआ उससे इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। बट और क्या चीज़ें डैमेज है इसमें, बट इसमें आईसी खुद से ही डैमेज है, तो आईसी मैं रिप्लेस करता हूँ। ये हम चिप देख सकते हैं, आईसी यहाँ पर चिप्ड है। तो चलते हैं आगे रिप्लेस करने के लिए इसको।
सारी चीज़ें लग गई हैं। एक बार मल्टीमीटर से चेक कर लेते हैं। ओके, डीसी नीचे आ रहा है, दोनों एलईडी बिल्कुल परफेक्ट हैं। ओके, ठीक है। एक बार जल्दी से पावर लगा के हटा देंगे कि दोनों में करंट कंजप्शन ठीक है या नहीं है, उसके बाद देखते हैं। पावर लाइन लगाऊंगा मैं 3V8 पे, जस्ट इन केस 3V8 कुछ मिसबिहेव करे तो। ओके, वोल्ट प्रेजेंट है, 3V8 भी प्रेजेंट है। ओके, अब वो दोनों बोर्ड काम कर रहे हैं हमारे। लेट्स चेक एक एक करके पावर लाइन सारी। ओके, ये तो काम कर ही नहीं रहा है, ये पावर मैनेजमेंट काम कर रहा है, ये तो जीपीयू का है। अपर पावर मैनेजमेंट हमारा काम कर रहा है, बट लोअर इज नॉट वर्किंग। कोई बात नहीं, लोअर पावर मैनेजमेंट भी चेंज करना पड़ेगा हमें। लोअर पावर मैनेजमेंट ने मिसबिहेव करा है, इस वजह से हमारी एसरैम डैमेज हुई है। और मे बी जस्ट इन केस कुछ चांसेस बचे हों कि हमारी एसरैम वापस से ठीक हो जाए। पावर लाइन जो रेजिस्टेंस टू ग्राउंड आ रही है 1 ओम की, वो चीज़ ठीक हो जाए, बट बहुत कम चांसेस होते हैं ऐसे। देखते हैं।
हमने रिप्लेस कर दिया है। अभी चेक करते हैं तो हमारा स्लेव पावर मैनेजमेंट अब काम करता है क्या। यप, ओके, सक्सेसफुल बूस्ट टू नेट। आई गेस ये ओएस में बूट नहीं करेगा। आई डोंट नो, मे बी ओएस में बूट कर रहा है, बट करंट कंजप्शन बहुत यूजुअल नहीं है इसका, नॉर्मल नहीं है करंट कंजप्शन। मैं दिखाता हूँ आपको स्टार्टिंग से। दोबारा प्लग इन किया 5 वोल्ट्स, ये करंट कंजप्शन जो है इस टाइम का ये यूजुअल नहीं है इसका। नॉर्मली ऐसा करंट कंजप्शन नहीं आता है, बट एक बार फिर भी डाउट क्लियर करने के लिए मैं एक बार इसको लेके आता हूँ आपका इसके साथ, इसकी कंप्लीट मशीन लेके आता हूँ एक बार मैं, सो दैट हम कंफर्म कर सकें कि डेटा एक्सेसिबल है अभी या नहीं है। क्योंकि अगर मेरे को इसमें डेटा एक्सेस करना होगा, जहाँ तक है मेरे को इसमें अभी एस रैम भी इसकी चेंज करनी होगी। अगर ऐसे ही डेटा एक्सेस हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि मेन कंसर्न जो क्लाइंट का है वो डेटा रिकवरी है। उन्हें कुछ फाइल्स इसमें इंपॉर्टेंट हैं जो चाहिए। लॉजिक बोर्ड और लैपटॉप से खास लगाव नहीं है, तो ये जो भी काम कर रहे हैं हम सिर्फ डेटा रिकवरी के लिए कर रहे हैं। अगर हमें रैम भी रिप्लेस करनी पड़ी तो हमें डेटा रिकवरी इसके लिए मतलब करना पड़ेगा। 5 volts, 19 volts, Apple logo. Let's see if we have a boot. Yep. Your password is required to log in. मशीन दोबारा रिस्टार्ट हो गई। चेक करते हैं। बूट तो हो रही है। मैंने कहा था ना इसमें कुछ ना कुछ इशू जरूर होगा। मशीन रिबूट हो रही है। लेट्स बूट इन सेफ मोड। एक बार इसको सेफ मोड में बूट कराते हैं, वहाँ से चेक करते हैं सेफ मोड में ये बूट होता है या नहीं होता। मशीन हमारी अभी के लिए रीबूट हो रही है। जैसी लॉगिन हो जाती है, लॉगिन होने के बाद मुझे लग नहीं रहा है ऐसे मैं डेटा एक्सेस कर पाऊँगा। ओके, लॉगिन स्क्रीन आ रही है एंड यप रीबूट।
लेट्स सी रिकवरी मोड में भी ये रिबूट होती है क्या। बिकॉज अगर रिकवरी मोड में रिबूट नहीं होती है तो हम जा सकते हैं इसमें आपका टारगेट डिस्क मोड के लिए। रिबूट ही हो रही है। इसको रिकवरी मोड में डाल देते हैं। अगर रिकवरी मोड में भी ये रिबूट होता है तो हमें प्रोसीड करना पड़ेगा SRAM डिस्क रिप्लेसमेंट के लिए। Disk, start sharing. Okay. ठीक है, तो रिकवरी मोड में रिस्टार्ट नहीं हो रही है तो हम प्रोसीड कर सकते हैं इसमें डेटा रिकवरी के लिए। तो मैं इसमें अभी के लिए रैम रिप्लेसमेंट नहीं करूँगा। ओके, अगर डेटा रिकवरी में कोई भी इशू आता है, बिकॉज मैं यहाँ से डेटा एक्सेस कर सकता हूँ अभी, इन केस कोई भी इशू आता है, मेरे को डेटा एक्सेस नहीं हो पाता, तब मेरे को रैम रिप्लेसमेंट के लिए प्रोसीड करना पड़ेगा इस केस में, क्योंकि रैम मेरी एक्चुअली हुआ क्या है इसमें, पावर मैनेजमेंट में जो मेरे हिसाब से जो पावर लाइन होगी 3V8 जो कि आती है हमारी, तो 3V8 ने कहीं ना कहीं अफेक्ट किया है या फिर ब्रिज बनाया है आपका 0.1, तो उसमें ओवर वोल्टेज जाने की वजह से हमारी रैम किल हो चुकी है, मतलब कि वो कर्नल पैनिक क्रिएट कर रही है एक SRAM के साथ। तो CPU हमारा अफेक्टेड नहीं है उससे, बट क्योंकि इसमें CPU के ऊपर ही रैम इंटीग्रेटेड होती है, इसी वजह से वो दोनों रैम हो गई हैं अब बिल्कुल डैमेज। नॉर्मल यूसेज नहीं हो सकता इसका, नॉर्मल यूसेज इस मशीन का नहीं हो सकता। अब नॉर्मल बूट करने के बाद ये हर 30 सेकेंड्स में आएगा, 20 to 30 सेकेंड्स के अंदर लॉगिन करने का भी टाइम नहीं देगी। सेफ मोड में भी नहीं चल रही है, बट रिकवरी मोड में एक्टिव है, रिकवरी मोड में चल रहा है। तो विल ट्राई रिकवरी मोड से अगर डेटा एक्सेस होता है तो ठीक, वरना मैं इसका पार्ट 2 बनाऊंगा जिसमें मैं इस सेम बोर्ड पे रैम रिप्लेसमेंट करूँगा। ओके, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं।